would like to begin by thanking each and every one of you for supporting this event and International Human Benefit Services. IHBS promotes sustainable growth, primarily in rural Rajasthan. Our focus is on the three pillars of any strong community. It's healthcare, education, and women's empowerment. HBS started at a very grassroots level in 1977 with Dr. Shanti Jain as the founder of this organization to serve the rural poor. Subsequently, the organization has grown to serve a larger area and has continued as a not-for-profit organization in both US and in India. The vision of this organization is rooted in improving civilization, and it's very important to remember how good we have it. So I'd like you guys to imagine yourself living in a village in Gujarat or Rajasthan. Your wife, your sister, your daughter is pregnant and about to deliver, and she has to travel through sand roads that are unpaved to a midwife who will help her deliver. Suddenly, she has a complication and has to be driven to what is equivalent to us being driven to Boston to get adequate health care. This is why IHBS exists. Had kahe solia, अनहद कहे सो पीर हन हद अनहद दोनों कहे हद अनहद दोनों कहे वाको नाम कबीर वाको नाम कबीर. You to thank, because it's you who helped us get neonatal care to save our children from dying. It's your contribution that helps us deliver prenatal care to these areas to lower mortality rates. So one of the villages that we're involved in is called Kerala, and we've lowered infant mortality rates from what was 77 out of 1,000 children dying, now to zero for the past 5 years. Had talak to sabhi gayo, anhad gayo na koi, had anhad ke beech mein raha kabhi. हद अनहद के बीच में रहा कबीरा सो मन लागो मेरो यार फकीरी यार फकीरी में मन लागो मेरो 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 यार फकीरी
सुख पायो जो सुख पायो राम भजन में जो सुख पायो अजी अल्लाह भजन में जो सुख पायो राम भजन में सो सुख नाही अमीरी में मन लागो मेरो यार नगर में रहनी हमारी प्रेम नगर में रहनी हमारी भली बनियाई सबूरी में भली बनियाई सबूरी में हाथ में कूड़ी बगल में सोटा हाथ में कूड़ी बगल में सोटा चारों दिशा जगीरी में मन लागो मेरो यार फकीरी में मन लागो मेरो यार फकीरी में मन लागो मेरो यार फकीरी में Today we would like to recognize a couple that has supported IHBS from its inception. Besides being originally from Jodhpur, they share a tremendous connection with this project. The passion, compassion, and genuine concern that both have for education, healthcare, and women's empowerment is amazing. In speaking with them, their life story is also remarkable and one that every family should learn from. And I'm pleased to present the Lifetime Community Service Award to Prabha and Kanak Golia. Kanak Golia sahab, aapko ye Lifetime Service Award jo International Human Benefit Services ki aur se mila hai, uske liye main aapko badhai pesh karne ke saath saath aapka aabhar vyakt karna chahta hoon ki aapne is tarah se jo seva karya ho rahe hain unka sahyog karne का जो क्रम है उसको बनाए रखा है तो पहले तो आप बताएं कि इंटरनेशनल ह्यूमन बेनिफिट सर्विसेज के बारे में आप क्या जानते हैं ये भाई साहब ने 1977 में शुरू किया था और उसके बाद इनकी जो डॉक्टर साहब हैं उन्होंने कंटिन्यू रखा और पूरी फैमिली इसमें जुड़ी हुई है इन्होंने कभी बाहर से किसी से पैसा नहीं मांगा पूरा हॉस्पिटल खरीद के वहाँ भेजा सब कुछ किया और भाई साहब इतनी सेवा कर रहे हैं वहाँ पर जहाँ ढाणियों में रह रह के जो गांवों में जा जा के जिनके वुमेन एम्पावरमेंट अपने हॉस्पिटल्स एजुकेशन मैंने ऐसा डेडिकेशन ज़िंदगी में बहुत कम लोगों में देखा है तो डॉक्टर कांति जी थोड़ा नज़दीक आए तो डॉक्टर कांति जी से जो अपन सीख सकते हैं वो 0.01% अपन करने की कोशिश करते हैं पर इनका जो ध्येय उद्देश्य जो इस काम में है डेडिकेशन जो है पूरी फैमिली को अनबिलीवेबल है मतलब जिसको आप किसी चीज़ से तुलना नहीं कर सकते ना पैसे से कर सकते हो ना आप कुछ कर सकते हो अमेरिका में रहने वाली डॉक्टर ढाणी में जाके गरीबों की सेवा करना एजुकेशन देना जहाँ अपना सिस्टम आप जानते हो कैसा सिस्टम है उस सिस्टम के बीच में काम करना और इतना बड़ा काम करना आप विश्वास नहीं कर सकते कभी आप भी जाओगे तो आपको ऐसा लगेगा जैसे आप स्वर्ग में आ गए हो क्या बात डॉक्टर कांति जी जो पुरस्कार होते हैं उनसे आपने खुद कभी प्रेम नहीं रखा ऐसा आपका जीवन बताता है पर पुरस्कारों का अपना महत्व होता है विशेष करके जो लाइफ टाइम सर्विस अवार्ड कनक जी को आपके कर कमलों से आज भेंट किया गया इसके बारे में कुछ बताएं कि इसका क्या महत्व आप समझते हैं देखिए दो तरह की चीज़ें होती हैं एक ही चीज़ होती है अपन किसी काम को करते हैं और उसका अपना एक बहुत बड़ा उद्देश्य है और वो उद्देश्य ये था कि वहाँ इसकी बहुत ज़रूरत है जो मैंने बचपन से रियलाइज़ की थी लेकिन लाइफ के फेजेस होते हैं
आपको फेज के साथ चलना पड़ता है। देन मैं उस लायक हो गई कि नाउ अब मैं ये काम कर सकती हूँ, तब मुझे बहुत लोगों की आवश्यकता पड़ी, क्योंकि हर एक की एक कैपेसिटी होती है, आप उतना ही कर सकते हैं। इनिशियली जितना मैंने मेरी सिस्टर ने मिलके जो किया और जो कोऑपरेशन मेरी पूरी फैमिली ने हमको दिया, उसको मैं डिस्क्राइब नहीं कर सकती हूँ, लेकिन उनके सपोर्ट से और उनके मित्र लोगों से तो ये मिला। तो एक ज़रूर होता है कि कुछ लेवल पे इसकी थोड़ी सी पब्लिसिटी हो तो हमारे लोगों को इसका ज़्यादा फ़ायदा हो सकेगा। जैसे देखिए आज कनक जी हमारे साथ जुड़े, उसी तरह से ऐसे बहुत लोग आज आप हॉल में आए थे, किसी न किसी तरह से हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो इसलिए हमारे लोगों को, जिनके लिए हम काम करते हैं, उनके लिए ये बहुत ज़रूरी है कि इन लोगों को वास्तविकता पता चले, ताकि हम बहुत सारे लोगों को मदद कर सकें। ये मेरा उद्देश्य है। एक बात और कहना चाहूँगा, आप ऐसा एनजीओ कभी नहीं देखोगे जहाँ 100% पैसा जो है वो उसमें अच्छे कामों के लिए लगता है, बच्चों के लिए लगता है। आप आज आप भी देख लो, जनरली आप जाते हो, आपको खाने मिलते हैं, आपको वो मिलते हैं, वो मिलता है, पर आज आपने देखा होगा सीधा प्रोग्राम शुरू किया, ना ज़्यादा भाषण था, ना कुछ था, सिर्फ ही था डेडिकेशन था कि भाई जो भी पैसा है अच्छे काम में लगे। बहुत अच्छी अच्छी बातें आप तक पहुंचाने का सौभाग्य मुझे यहाँ से मिल रहा है इंदू टेम्पल ऑडिटोरियम में IHBS के कार्यक्रम। डॉक्टर कांति जी आपका बहुत बहुत धन्यवाद, और कनक जी आप लाइफ टाइम सर्विस अवार्ड आपको मिला है, इसका मतलब ये नहीं कि आप सर्विस करना बंद कर दें, आपकी सर्विस करने की जो भावना है वो जारी रहेगी। ये शुरुआत है, बाकी भगवान के ऊपर है। बहुत प्रसन्नता के साथ मैं अशोक व्यास। कबीरा खड़ा बाजार में सबकी मांगे खैर, ना किसी से दोस्ती ना किसी से बैर, जग की चाकी देख कर दिया कबीरा रोए, दो पाटन के बीच में साबुत बचा न कोई, दो पाटन के बीच में साबुत बचा न कोई, दो पाटन चाकी चाकी सब करे कीली कहे न कोई, चाकी चाकी सब करे कीली कहे न कोई, जो चाकी someone saying the volume is too high, maybe you want to check the house speakers. And can I have a little bit more highs on the front two monitors, please? आप लोगों में से हजरत अमीर खुसरो के बारे में कितने लोगों ने सुना होगा? Okay, great. That's a lot of people. So देखिए कि
अपने जाने के 700 साल बाद भी एक शख्स इस तरीके से हमारी याद में जिंदा है, क्योंकि उन्होंने ट्रूली एक सिंक्रेटिक, हमारी जो एक गंगा जमुनी जो तहजीब है उसको एम्बॉडी किया। हज़रत अमीर खुसरो ने कहा कि मैं मोहब्बत के मज़हब का मानने वाला हूँ, ना हिंदू हूँ ना मुसलमान हूँ, तो मुझे ना मुझे किसी जन्नत का दरवाज़ा उसकी मुझे ना तलाश है, ना मुझे किसी ब्राह्मण के जनेऊ की तलाश है, क्योंकि मेरी हर तार, मेरे जिस्म का हर रग जो है, रोम रोम जो है, वो खुदा से, ईश्वर से मिल चुका है। तो हज़रत अमीर खुसरो की कहानी बड़ी इंटरेस्टिंग है। वो जब बहुत छोटी उम्र के थे, 7-8 बरस के थे, तो अपने पीरो मुर्शद, अपने गुरु निज़ामुद्दीन औलिया से उनकी मुलाकात हुई, तो ये देखकर, उनको देखकर वो बहुत प्रोफाउंडली इम्पैक्टेड हुए। पर हज़रत अमीर खुसरो वॉज ऑल्सो अ चाइल्ड प्रोडिजी, तो उनकी जो माँ थी वो एक राजपूत घराने से थी और उनके पिता एक तुर्क थे, तो ही ट्रूली रिप्रेजेंटेड अ न्यू काइंड ऑफ कॉस्मोपॉलिटन नॉर्थ इंडियन वेयर सो मेनी डिफरेंट कल्चरल इन्फ्लुएंसेस वर, यू नो, देयर वाज अ होल रेनेसांस सॉर्ट ऑफ गोइंग ऑन इन म्यूजिक, आर्ट, कल्चर, फिलॉसफी, लिटरेचर। तो इस दौरान में हज़रत अमीर खुसरो अपने बारे में कहते थे कि मेरी जो शायरी है उसमें कोई मुझे हरा नहीं सकता, मेरी शायरी ऐसी है जिसको सुन के कुंभ वाले बूढ़े लोग भी सीधे खड़े होकर नाच पड़ते हैं। तो जब उन्होंने अपने पीर से उनकी मुलाकात हुई तो वो सारा एक गुमान जो था उनका वो टूट गया, और उन्होंने जो है अपने पीरो मुर्शद के बारे में ये कहा कि आपने अपने निगाहों से, आपने अपनी नज़रों से, सिर्फ अपनी आँखों से आपने मुझे हरा दिया। और उनके मुंह से, जो उनकी बहुत ही हाई पर्शियन पोएट्री थी वो तो नहीं निकली, लेकिन जो उनकी मदर टंग थी यानि पूरब की ज़बान, ब्रज भाषा, उसमें हज़रत अमीर खुसरो ने कुछ इस तरीके से अपने हाल को बयान किया। आप सुन लीजिए। इफेक्ट्स इसमें बंद हो गए, मुझे जरा इस पर ज्यादा दीजिए और साइड फिल पे भी। आप या इन नैनन में हारमोनियम की वॉइस थी, थोड़ा हारमोनियम का तेज कीजिए। आ पिया आ पिया इन नैनन में
जो मैं पलक ढांप तो है लूं ना मैं देखूं गैर को और ना तो है देखन काजर डारू किरकरार सुरमा सहा न जा काजर डारू किरकरार सुरमा सहा न जा जिन नैनन में जिन नैनन में पिया बसे जिन नैनन में पिया बसे उनमें दूजा कौन समान छाप तिलक सब छीन नीरमो से छाप तिलक सब congratulate you for having successfully organized a wonderful concert to support IHBS. So let's talk again a little bit about IHBS. So IHBS is something that's been in our family. My aunt started the program in 1977 in Falodi. She was a physician, one of the first physicians in the Indian Army. And she really did this out of her heart to serve the area where our ancestors are from. You know, there was an urban flight happening where people are leaving the villages to go to the city for low-paying jobs. And the thought was, how do you create an area where you can provide a reason to stay? So the number one thing is education, healthcare, and then later on we put in a women's empowerment program. And, you know, it's so important to retain, you know, people in their respective areas, but really to give this platform of education, providing healthcare that keeps you know, families going from generation to generation. That's the thought behind it. Rupamji, you grew up most of your life here in America, and becoming such an integral part of IHBS must be a learning experience for you. When you observed how what you are doing here is affecting lives there in rural Rajasthan for women, how was that experience? So Dr. Kanti Jain, who's our chairman of the board, you know, I'm very close to her. She's my hero. She's 80 years old and still working 14 to 15 hours a day to serve the needy. Insofar as my attachment to it, I've been watching it since I've been a young kid. My entire family, my brothers, my cousins, my uncles, you know, everyone's been
very giving of their time and resources to make this happen. And then it's expanded into our friends and our neighbors and business colleagues, etc. So it's really been a very wholesome experience for me. खुसरो निजाम के बल बल जाइए, खुसरो निजाम के बल बल जाइए, खुसरो निजाम के बल बल जाइए, खुसरो निजाम के खुसरो निजाम के बल बल जाइए, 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 खुसरो निजाम के
बल बल जाइए खुसरों ने जा आ आ जाइए मोहे सुहागन पीन मेरे मोसे नैना मिलाई के छाप तिलक सब जी मेरे मोसे नैना मिलाई के सब जी देखा मर ही गया जिसने देखा मर ही गया तेरी चश्मे सियाह में है जादू जिसने देखा मर ही गया तेरी चश्मे सियाह में है जादू गैर का धोखा मुझको ना दे मुझको ना दे तुझ में हूँ मैं और मुझ में तू ये छाप तिलक सब छीनी रे उसे नैना मिलाई छाप तिलक सैया ने मोसे नमस्कार, मैं अशोक व्यास और मैं हूँ यहाँ हिंदू टेंपल ऑडिटोरियम में ध्रुव संगारी जी के साथ IHBS के सहयोग के लिए एक उत्कृष्ट कॉन्सर्ट का आयोजन हिंदू टेंपल ऑडिटोरियम में जो हुआ ध्रुव संगारी जी की सूफी कलाम की अदायगी से सुनने वालों को आनंद आया, उसके साथ साथ सबकी चेतना का स्तर जैसे कुछ उन्नत हो गया हो ऐसी भावधारा आपकी गायकी से प्रवाहित हुई, तो उपस्थित दर्शकों के मध्य से आनंद से सराबोर जब मैं आपके पास आया हूं तो आपको कैसा अनुभव हुआ यहां प्रस्तुत करने का? बहुत बहुत धन्यवाद अशोक जी। पहले तो मैं आपका शुक्रिया अदा करना चाहता हूं, आपने बहुत बखूबी इस प्रोग्राम को प्रमोट किया और अपने सारे चैनल्स के जानिब से, और आज मेरे ख़्याल से उम्मीद से ज़्यादा मुझे लगा कि ऑडियंस से कनेक्ट हो पाए, और जो सूफ़ी कलाम जो है जो बुज़ुर्गों की जो गायकी है ये कलाम जो हम जिसको गाते हैं ये अपने आप के लिए ख़ुद बोलता है, और जो सूफ़ी भक्ति जो परंपरा है उसमें जो मोहब्बत का वहदानियत का एकता का बराबरी का खुलूस का जो पैगाम है वो पैगाम जो है सब लोग उससे इंस्टेंटली कनेक्ट करते हैं, क्योंकि वो पैगाम किसी एक धर्म या जाति या देश विशेष के लिए नहीं है, वो हर किसी के लिए है। तो आई थिंक जो चीज़ हर किसी के लिए होती है, आज़ाद होती है, मोहब्बत से दी जाती है, उसको लोग वैसे ही कबूल करते हैं और फिर एक नए लेवल पे जाके हम एक दूसरे से कनेक्ट कर पाते हैं, और एक बहुत प्योर कनेक्शन होता है वो। जो ये प्योर कनेक्शन की बात को लेते हो, आपने जो एक शेर अर्ज़ किया था कि जहाँ वो है वहाँ दिल है और जहाँ दिल है वहाँ सब कुछ, तो ऐसा लगता है आपके सब कुछ है, यानी आपकी जो गायकी है उसकी जो गहराई है उसकी जो तैयारी है उसमें एक संपूर्णता जैसी सुनने वालों तक पहुँच रही होती है।
साथ आप जब शब्दों के अर्थ को खोलते हैं और जिस भाव को लेकर आप कलाम पेश कर रहे हैं उसके बारे में थोड़ा बताते हैं, ऐसे लगता है आपके पास इल्म का ख़जाना भी बहुत सारा है, तो आपके पास इतनी सारी बातें कैसे आपकी शख्सियत में शामिल होती गई? देखिए ये तो मेरा इसमें कुछ नहीं, जिनकी ये बातें हैं उन लोगों से, उन जगहों से, उन ग्रंथों से और उन बड़े बुज़ुर्गों की सोहबत में रह के कुछ थोड़ा बहुत हमने समझा सीखा और उन्होंने जो हमें एक मैसेज दिया वो मैसेज शेयर करना हम अपना फ़र्ज़ समझते हैं अपनी ऑडियंस से। बाज़ वक्त ये होता है कि आर्टिस्ट को लगता है कि अगर हम अपनी ऑडियंस से कोई उम्मीद रखेंगे तो वो भाग जाएगी, हम अगर अपनी ऑडियंस को थोड़ा सा इंगेज करेंगे तो उनको शायद अच्छा लगे ना लगे, लेकिन ये संगीत महज एंटरटेनमेंट नहीं, उससे बढ़ के है। तो इसीलिए हमारा भी एक ज़िम्मा है कि हम अपनी ऑडियंस को महज एंटरटेनमेंट ना दें बट कुछ और दें, क्योंकि जिन गहराइयों से ये म्यूज़िक, ये पद्धति निकली है उन गहराइयों में अपने साथ लेके जाना और जाने की कोशिश करना ऑडियंस को, ये हर आर्टिस्ट का एक उसका फ़र्ज़ भी होना चाहिए और उसका एम भी होना चाहिए। आपने पूरी जिसे कहते हैं शुद्धि के साथ में जो बात आपने कही उसको आपने जिया मंच से, और कुछ ऐसे कलाम हैं जिनके बारे में जब लोगों ने उनको फिल्मों पर देखा तो उनका भाव एक अलग ही उन तक पहुंचा, जैसे आफरीन वाला गाने का म्यूज़िक वीडियो देखा हो या एक अदर फिल्मी गीत, आपने उसके अंदर की जो पाकीज़गी है उसके अंदर जो एक अलग डायमेंशन स्पिरिचुअल है उसके बारे में बताया, आपको कैसा लगता है जब आप फिल्मों में उनको इस तरह से इनेक्ट होता हुआ देखते हैं कि वो बहुत ही सेंसुअली एक्सप्लिसिट काइंड ऑफ कॉनोटेशन उनसे आता है, विच टेक्स अवे उसकी जो रूह है उसके साथ कुछ गड़बड़ हो जाता है, ऐसा मुझे लगा। जी जी जी, नहीं आपका इशारा सही है। आजकल हमारी जो एक अपनी तहजीब से जो हम कट गए हैं अपनी हेरिटेज से और अपनी जो फिलॉसफी है उससे, उसकी वजह से काफ़ी हद तक ऐसा देखने को मिल रहा है कि लोग बहुत ही डीकंटेक्सचुलाइज्ड तरीके से किसी भी चीज़ को अप्रोप्रिएट कर लेते हैं, चाहे वो सूफ़ी कलाम हो या कोई भी और चीज़ हो। उस चीज़ की जो पाकीज़गी है, उसकी जो उसकी जो प्योरिटी है उसको बरकरार वो इसलिए नहीं रख पाते क्योंकि कहीं ना कहीं खुद उनकी समझ, उनका यकीन और उनका जो लेट्स जस्ट से एक जो रोज़मर्रा का जो एंगेजमेंट था उन चीज़ों से वो ख़त्म हो गया, तो उनके लिए सिर्फ वो साउंड है और उस साउंड के ऊपर वो नाचना चाहते हैं, थिरक सकते हैं, उससे ज़्यादा उनका कोई गहरा उससे ताल्लुक़ नहीं है। और अगर वो गहरा ताल्लुक़ जब तक आर्टिस्ट खुद नहीं बनाएगा या जो कन्वे कर रहा है, ना सिर्फ आर्टिस्ट कोई भी हो जो उस चीज़ को, उस सोच को कन्वे करने वाला है, उस आइडिया को किसी के सामने रखने वाला है, जब तक वो अपने आइडिया को इस तरीके से प्रेजेंट नहीं करेगा कि वो लोगों के अंदर जाए या कोई एक रास्ता खोले उनके अंदर जो ख़ुद को वो टटोलें और उसके बाद फिर अपने नतीजे पे, निष्कर्ष पे पहुँचें, तो ये सिर्फ महज एक, मतलब ऊपरी एक सरसरी किस्म की तौर पे एक एंटरटेनमेंट बन के और सिर्फ एक डांस म्यूज़िक बन के, आजकल आप देखेंगे हर डिस्कोथीक में, पब में, क्लब में सूफ़ी नाइट्स होते हैं और सूफ़ी म्यूज़िक का मतलब बहुत अलग हो गया है अब, इट्स तो यू नो उसकी और ये वो, तो ये सारी चीज़ें जो हैं ये कहीं ना कहीं एक तरीके से प्रचार भी करती हैं सूफ़ीज़म का, लेकिन वो कैसा सूफ़ीज़म है और वो क्या है और किस तरीके से कन्वे किया जा रहा है, ये चीज़ें जो हैं बिल्कुल गौर फिक्र करने की हैं और बिल्कुल होना चाहिए। ये ध्रुव जी, हमारा सौभाग्य है कि इल्म और कला की जो मौलिकता है, जो प्रामाणिकता है, उसके साथ जुड़े हुए आप हैं और औरों को भी उससे जोड़ रहे हैं। ऐसी शख्सियत के साथ खड़ा होना एक बहुत दुर्लभ बात होगी आज के युग में धीरे धीरे, तो यहाँ के समय की सीमा को देखते हुए चलते चलते यदि कोई दो पंक्तियाँ आप हमारे दर्शकों तक हल्की सी तरन्नुम के साथ, या मुझे ये भी कहने का मन है अपने दर्शकों से कि आप गाने के साथ साथ आप अपने कलाम कुछ आपने खुद लिखे भी हैं वो भी पेश किए, तो आप अपनी ही कोई रचना का थोड़ा सा गाकर, अगर अभी तो मैंने पूरा एक कॉन्सर्ट किया आपके लिए तो मुझे उम्मीद है कि आपको उसमें से कुछ ज़रूर मिला होगा, लेकिन पसंदीदा शेर सुना है। मैं यही सोच रहा था कि मैं इंस्टेड ऑफ सिंगिंग
मैं आपके लिए अपनी पसंदीदा एक छोटी सी एक मैं शायरी मैं आपको सुनाऊं. मेरी पंक्तियां नहीं हैं लेकिन ये पंक्तियां जो हैं मुझे बहुत अजीज़ हैं कि ये सिराज औरंगाबादी साहब का कलाम है कि खबरे तहयूर इश्क सुन, खबरे तहयूर इश्क सुन, न जुनून रहा न परी रही, न तो तू रहा न तो मैं रहा, जो रही सो बेखबरी रही, न तो तू रहा न तो मैं रहा, जो रही सो बेखबरी रही. और वो अजब घड़ी थी कि जिस घड़ी लिया दर्स नुस्खाए इश्क में, वो अजब घड़ी थी कि जिस घड़ी लिया दर्स नुस्खाए इश्क में, कि किताब अक्ल की ताक पर जो धरी थी क्यों ही धरी रही. खबर तहयूर इश्क सुन, न जुनू रहा न परी रही. सूफी कलाम और बहुत अच्छी कवाली के साथ दर्शकों को न केवल उनसे जुड़ने वाले बल्कि उनकी चेतना को के स्तर को उठाने वाले ध्रुव संगारी जी हमारे साथ हैं. बहुत बहुत बधाई हमारे साथ. बहुत बहुत धन्यवाद. बहुत कहती है मुझ में तुम में भेद यही है कि मैं नर हूं तुम नारायण. मुझ में तुम में भेद यही है कि मैं नर हूं. इसमें क्या गुफ्तगू डाली डाली
डाली डाली तेरी तकलीक के गुण गाती है पत्ता पत्ता यही कहता है के मामू सारे आलम को है तेरी ही जुस्तजू सारे आलम को है तेरी ही जुस्तजू सारे आलम को है तेरी ही जुस्तजू तेरी जलवागरी है आया चार सू तेरी जलवागरी है आया चार सू था भी तू है भी तू था भी तू है भी तू होगा भी तू ही तू हक अल्लाहू अल्लाहू आज की शाम सोच के आई कि सूफी का अंग सुनने को मिलेगा पर उसके साथ साथ अनेकों रंग संगीत के सुनने को मिले गायकी बहुत खूबसूरत जितनी खूबसूरत उनकी गायकी और वो क्या क्या कर गए अपनी गायकी में ही और बहुत बड़ी झलक मिलती है साथ नुसरत फ़तेह अली खान जी की जिनसे उन्होंने बीच में सीखा भी है बहुत खूबसूरत उन्होंने गाया और एक अलग ही रंग था मुझे ख़ास तौर से बहुत अच्छा लगा जो उन्होंने एक मीरा कबीर अमीर खुसरो सबको एक ही गाने में उन्होंने हर रंग पेश किया अपनी गायकी के ज़रिए दैट वॉज द बेस्ट थिंग आई फील मेरे रश्के कमर तूने पहली नजर मेरे रश्के कमर तूने पहली नजर जब नजर से मिलाई मजा आ गया मेरे रश्के कमर तूने पहली नजर मेरे रश्के कमर तूने पहली नजर जब नजर से मिलाई मजा आ गया मेरे रश्के कमर तूने पहली जब नजर से मिलाई मजा आ गया मेरे रश्के कमर तूने पहली नजर जब नजर से मिलाई मजा ध्रुव जी इज अमेजिंग आई मीन एज यू हैव जस्ट हर्ड मिस्टिकल मैजिकल इमोशनल ऑल दीस थिंग्स कम टू माइंड ऑफ बीइंग समवन हु ट्रांसेंड्स यू नो हिंदू मुस्लिम एटसेट्रा आई थिंक oneness and love and purity and giving is what this is about and I think that's the fundamental tenets of Sufism as well. Wonderful. And anything else you may want to add for people to learn more about IHBS and in what way they can become a part of this if I use the word movement? Sure. So please visit IHBSTrust.org. You know, find out how you can get involved. We're always looking for new ideas, volunteers, and a commitment to this mission of helping not only people in India, but the United States as well. You know, we've had organizations where we've gone together and fed the homeless during Thanksgiving, and we're currently looking at projects for establishing a scholarship as well.
here in the United States, but in India as well, where our roots are, there's always a way to give. Many physicians are going back now and hosting camps in their respective fields of gastroenterology, urology, etc. My brother just went as a dentist and served over 500 people there. Wow. Yeah. So thank you very much. Congratulations once again. Thank you, Ji. Thank you so much.